शिवम जी, आपके लिए एक शायरी है, जरा गौर करके सुनिएगा। मैंने बड़े प्यार से बनाया है सिर्फ आपके लिए। मीठी मीठी यादें पलकों पर सजा लेना कि शिवम जी एक साथ गुजारे पल को दिल में बसा लेना। अजी एक साथ गुजारे पल को दिल में बसा लेना। अजी नजर ना आऊं हकीकत में अगर कि शिवम जी अगर नजर ना आऊं हकीकत में अगर शिवम जी मुस्कुराकर मुझे अपने सपनों में बुला लेना।